मेरी बात सुन लो, डॉक्टर भी नहीं बताएगा। किसी बुजुर्ग लेडीज हो या महिला हो, सीढ़ी चढ़ते टाइम अगर घुटन में, कमर में हड्डियों से कट कट की अगर आवाज़ आती है तो मेरी वीडियो को शेप कर लेना। आपको करना क्या, 10-12 मखाने लेना है, अच्छे से उनको भूंज लेना है। उसके बाद गुनगुने दूध में डेली मखाने खाना है, कम से कम 7 दिन। 8वें 90 दिन ऑटोमेटिक आपको इसका फ़ायदा दिखेगा, कट कट की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी और सीढ़ी आराम से आप चढ़ोगे। इस वीडियो को ज़रूरतमंद लोगों को सेंड करना और हेल्थ से जुड़ी समस्या के लिए मुझे कमेंट करें और अकाउंट को फॉलो करें। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।